हेलो दोस्तों के साथ वेलकम बैक टू वीडियो। आज हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं वन प्लस बड्स जेड डीके बेनेगर से। लेट्स गो। रहा नहीं जाता। सबसे पहले हम लोग इसे अनबॉक्स कर देते हैं। ओवर एक्टिंग करता साला, ओवर एक्टिंग की औलाद। अब तेरे को बराबर होता नहीं क्या बोलने को? चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह से। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? दोस्तों इसको हमने जो है खोल लिया है एंड ये रहा ये वाइट वन प्लस बड्स जेड। ठीक है, सबसे पहले हम लोग इसको भी खोल देते हैं एंड की वजह कि दोस्तों ये किधर से खुलेगा आई जस्ट डोंट नो। ये क्या है? आई थिंक यही से जो है ये सील हटा देता हूँ मैं। अच्छा, बोले ऐसा होता है। ठीक है, ऐसा इधर से। हाँ ठीक है ऐसा। ठीक है दोस्तों, ये रहे हमारे वन प्लस बड्स जेड एंड आई थिंक इसके ये जो है किधर से खुलता है। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? भाई ये हाँ ठीक है दोस्तों, बाहर आ गया है ये रहे हमारे वन प्लस के बड्स जेड, वन प्लस बड्स जेड एंड इसके अंदर जो है ये बहुत बड़ी मैनुअल है, सॉरी एक्सेसरीज है, मैनुअल। ओह सब गिर गया दोस्तों। ये रहे लेट्स गेट स्टार्टेड क्विक स्टार्ट गाइड एंड ये रेड केबल क्लब है। ये रही केबल टाइप सी है। वाव, अभी हम लोग इसको निकाल देते हैं। ये रहे हमारे रेडमी ने वन प्लस बड्स एंड ये रहा इसका फर्स्ट लुक दोस्तों। एंड ये जो है मैग्नेटिक है, ग्रीन लाइट आ रही है। ये कुछ इस तरीके से हम लोग इसको से अंदर डाल सकते हैं। सो ये थे एंड ये रहा एक USB टाइप सी चार्जर एंड बॉक्स कंटेंट इतना ही है। सो इसकी प्राइस की बात करें तो ये वाइट कलर में है, चाइना है एंड एक ही आता है इसमें बड्स। इसमें इनबिल्ट माइक आता है दोस्तों, बहुत मस्त बड्स है वैसे दोस्तों। एंड ये भी निकाल सकते हैं बट हम लोग निकालेंगे नहीं। ये हमारे मतलब आपको मत सिखा, चल। चार्जिंग केबल। सो इसकी प्राइस जो है अराउंड 3000 से 3500 के बीच में है। सो दैट्स ओनली फॉर द वीडियो, बाय बाय। मज़ा आया।
और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Goodbye to the people who hated on me. Goodbye to the people who loved me. Goodbye to the people who trusted me. Goodbye to everybody.